नहीं नहीं 18 दिन हो गए जी ऐसा वाइफ आ गया सब क्या लगा आपको? उनकी वाइफ आई हुई थी कोई बात नहीं है। मेरी ख्वाब में आता है 2 मिनट और रखो वो एक मिनट ना पिला ना एक मिनट वो रो रही थी वो कह रही कब्र में पुलिस वालों ने फोन चुप करना यार चुप करना जिवें दिल दी धड़कन नहीं होती ਇਹੋ ਜੀ ਬਾਤ चिकनी मिट्टी पानी नहीं भाई साइलेंट हो जाओ यार। मीडिया वाले ओपन करें अभी वो आ जाएंगे वो पीछे लेटर डालेंगे तो अभी पता चल जाएगा जैसे दिल की धड़कन नहीं होती वैसे नहीं बात तो आ रही है भैया बीच में। इस इलाके में कोई यार मेरी गल सुनो हइये तक पुलिस वाले ने मिट्टी पा के ਇਹਨੂੰ ਗਿਲਿਆ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਹइये ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਜਦੋਂ ਮਿੱਟੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਈ ਉਦੋਂ ਕੀ ਸੀ ਕੀਤਾ ਨਾ ਦੇਖੋ ਨਾ ਜਦੋਂ ਮਿੱਟੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਈ ਜਦੋਂ ਉਦੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆ ਰਹੀ ਸੀ खबर खोल दो शायद हाँ जी वो कह रही दोबारा मेरी काम में आते हैं कि मुझे काम में फंसा दिया आवाज आ रही है आपने देखा वो उनके साथ थाने ले गए हाँ जी फैमिली थी ना उनकी उनको थाने में ले गए पता नहीं पापा भी खाने इधरों चेक कर इधरों मुन्नो इधरों कहाँ से इधर से चंगी बोली तो एक मिनट भाई इधर कहाँ से भाजी ये इधर से ये सारा बस एक मिनट एक ही बंदा चेक करे क्योंकि हाथों के भी खड़के होते हैं। भाई साइलेंट हो जाओ यार एक हाँ पता लग रहा है एक मिनट भाई इधर मोहम्मद इधर इस साइड पे नहीं पैमाने वाले कुछ भी होता थोड़ी सी मिट्टी में दोबारा कर लाएंगे यार 5 मिनट आप चुप करोगे तो आ रही है कि नहीं आ रही पूरी दुनिया कह रही है आ रही है भाई पहले किसी से पूछ लेना चुप कर जाओ यार की मसला है भाई शोर ना पाओ यार की यार खलवा मंडी चुप कर जाओ आयो तो नाम ना देखो यार वो शोर मचा रहे ਐਵੇਂ ਸ਼ੋਰ ਭਾਈ ਯਾਰ ਬਿਲਾ ਵਜ੍ਹਾ